ಹಿಂದುಳಿದ ವರ್ಗ ಮತ್ತು ದಲಿತರನ್ನು ಒಟ್ಟು ಸೇರಿಸಿ ಬಹುಜನ ಕ್ರಾಂತಿ ಮೋರ್ಚಾವನ್ನು ರಚಿಸಿಕೊಂಡು ಈ ಭಾರತದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಜನರನ್ನು ಒಂದು ಕ್ರಾಂತಿಯೆಡೆಗೆ ಕೊಂಡೊಯ್ಯುವ ಅಂತಹ ಸಂಕಲ್ಪ ಮಾಡಿರುವಂತಹ ಜನ್ಮಾನ್ಯರಾದಂತಹ ವಾಮನ ಮೇಶ್ರಾಮ್ ಇವರನ್ನು ನಾನು ಡಯಾಸಿಗೆ ಆಧಾರಪೂರ್ವಕವಾಗಿ ಆಹ್ವಾನಿಸುತ್ತೇನೆ. ಸಾಥಿಯೋ, 26 ಜೂನ್ 2019 ಸೇ ಹಮ್ ಲೋಗ್ ಕಾಶ್ಮೀರ್ ಸೇ ಕನ್ಯಾಕುಮಾರಿ ತಕ್ ಚಲನೆ ವಾಲಿ ಇವಿಎಂ ಭಂಡಾಫೋಡ್ ಪರಿವರ್ತನ್ ಯಾತ್ರಾ ಲೇಕರ್ ಚಲ್ ರಹೆ ಥೆ. ಜಬ್ ಹಮ್ ಲೋಗ್ ವಹಾಂ ಸೇ ನಿಕಲೆ ತೋ ಕಾಶ್ಮೀರ್ ಸೇ ಪಂಜಾಬ್ ಆಯೆ, ಪಂಜಾಬ್ ಸೇ ಚಂಡೀಗಢ, ಚಂಡೀಗಢ ಸೇ ಹರಿಯಾಣ, ಹರಿಯಾಣ ಸೇ ದಿಲ್ಲಿ, ದಿಲ್ಲಿ ಸೇ ರಾಜಸ್ಥಾನ್, ರಾಜಸ್ಥಾನ್ ಸೇ ಗುಜರಾತ್, ಗುಜರಾತ್ ಸೇ ಮಹಾರಾಷ್ಟ್ರ, ಮಹಾರಾಷ್ಟ್ರ ಸೇ ಮಧ್ಯಪ್ರದೇಶ, ಮಧ್ಯಪ್ರದೇಶ ಸೇ ಉತ್ತರ ಪ್ರದೇಶ, ಉತ್ತರ ಪ್ರದೇಶ ಸೇ ಉತ್ತರಾಖಂಡ್, ಉತ್ತರಾಖಂಡ್ ಸೇ ದುಬಾರಾ ಉತ್ತರ ಪ್ರದೇಶ, ಉತ್ತರ ಪ್ರದೇಶ ಸೇ ಬಿಹಾರ್, ಬಿಹಾರ್ ಸೇ ಬಂಗಾಲ್, ಬಂಗಾಲ್ ಸೇ ಝಾರ್ಖಂಡ್, ಝಾರ್ಖಂಡ್ ಸೇ ಒರಿಸ್ಸಾ, ಒರಿಸ್ಸಾ ಸೇ ಛತ್ತೀಸ್ಗಢ, ಛತ್ತೀಸ್ಗಢ ಸೇ ನಾಗ್ಪುರ್, ನಾಗ್ಪುರ್ ಸೇ ಆಸಿಫಾಬಾದ್ ತೆಲಂಗಾಣ, ಔರ್ ತೆಲಂಗಾಣ ಸೇ 11 ಡಿಸೆಂಬರ್ 2019 ಕೋ ಹೈದರಾಬಾದ್ ಪಹಂಚೆ. 5.5 ಮಹೀನೆ ಲಗೆ ಹೈದರಾಬಾದ್ ಪಹಂಚನೆಗೆ ಲಿಯೆ. ಔರ್ 12 ಡಿಸೆಂಬರ್ ಸೇ 15 ಜನವರಿ ತಕ್ ಹಮ್ ಲೋಗೋನೆ ಬಾಮಸೇಬ್ಕೆ ರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಅಧಿವೇಶನಕ್ಕೆ ಲಿಯೆ ಈ ಇವಿಎಂ ಭಂಡಾಫೋಡ್ ಪರಿವರ್ತನ ಯಾತ್ರಾ ಕೋ ಸ್ಥಗಿತ್ ಕಿಯಾ. 16 ಜನವರಿ 2020 ಸೇ ಬಸವ ಕಲ್ಯಾಣ ಮಹಾತ್ಮ ಬಸವೇಶ್ವರ ಜಿ ಕಿ ಕ್ರಾಂತಿ ಭೂಮಿ ಸೇ ಯೇ ಪರಿವರ್ತನ ಯಾತ್ರಾ ದುಬಾರಾ ಹಮ್ನೆ ದಕ್ಷಿಣ ಭಾರತ ಮೇ ಶುರು ಕಿ. ಔರ್ 16 ಫರ್ವರಿ ಕೋ ಇಸ್ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಕಾ ಬಡಾ ಸಮಾಪನ ಹೋಗಾ ಬೆಂಗಳೂರು ಮೇ. ಉಸ್ಕೆ ಬಾದ 27 ಫರ್ವರಿ ಸೇ ಆಂಧ್ರ ಪ್ರದೇಶ ಮೇ ಹಮ್ ಲೋಗ್ ಪ್ರವೇಶ ಕರೆಂಗೆ. ಆಂಧ್ರ ಪ್ರದೇಶ ಸೇ ಕೇರಳ, ಕೇರಳ ಸೇ ತಮಿಳ್ನಾಡು, ತಮಿಳ್ನಾಡು ಸೇ ಕನ್ಯಾಕುಮಾರಿ. 6 ಮೈ ಕೋ ಕನ್ಯಾಕುಮಾರಿ ಪಹಂಚೆಂಗೆ 3.5 ಮಹೀನೆ ಕೆ ಬಾದ. 5.5 ಔರ್ 3.5 9 ಮಹೀನೆ ಕಾ ಲಗಭಗ್ ಸಮಯ ಹೈ ಈಸ್ ಇವಿಎಂ ಭಂಡಾಫೋಡ್ ಪರಿವರ್ತನ ಯಾತ್ರಾ ಕೋ ಪಹಂಚನೆ ಮೇ ಲಗೇಗಾ. ಈಸ್ ದರಮ್ಯಾನ್ ಜಬ್ ಹಮ್ ಲೋಗೋನೆ 11 ಡಿಸೆಂಬರ್ 2019 ಕೋ ಇವಿಎಂ ಭಂಡಾಫೋಡ್ ಪರಿವರ್ತನ ಯಾತ್ರಾ ಹೈದರಾಬಾದ್ ಪಹುಚಿ ತೋ 12 ಡಿಸೆಂಬರ್ ಕೋ ರಾಷ್ಟ್ರಪತಿ ರಾಮನಾಥ್ ಕೋವಿಂದ್ ನೇ ಸಿಟಿಜನ್ಶಿಪ್ ಅಮೆಂಡ್ಮೆಂಟ್ ಆ್ಯಕ್ಟ್ ಕಾ ಸಮರ್ಥನ್ ಕಿಯಾ ಔರ್ ಗ್ಯಾಜೆಟ್ ಪಬ್ಲಿಶ್ ಕಿಯಾ. ಉಸೇ ರಾಷ್ಟ್ರಪತಿ ಕಿ ಮೊಹರ್ ಲಗವಾಯಿ, ಮಾನ್ಯತಾ ದಿ. ತೋ ಹಮ್ನೆ 12 ಡಿಸೆಂಬರ್ ಕೋ 3 ಚರಣೋ ಮೇ ಚಲನೆ ವಾಲಾ NRC ಸಿಟಿಜನ್ಶಿಪ್ ಅಮೆಂಡ್ಮೆಂಟ್ ಆ್ಯಕ್ಟ್ ಔರ್ NPR ಕೆ ವಿರೋಧ ಮೇ ರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಸ್ತರ ಕಾ ಆಂದೋಲನ್ ಶುರು ಕರ್ ದಿಯಾ. ಪಹಲೇ ಚರಣ ಮೇ ಹಮ್ನೆ 20 ಡಿಸೆಂಬರ್ ಕೋ 550 ಜಿಲ್ಲೋ ಮೇ 31 ರಾಜ್ಯೋ ಮೇ ಧರ್ನಾ ಪ್ರದರ್ಶನ್ ಕಿಯಾ. ಫಿರ್ ಉಸ್ಕೆ ಬಾದ 8 ಜನವರಿ ಕೋ ಸಾರೇ ದೇಶಭರ ಮೇ ಪ್ರದರ್ಶನ್ ರ್ಯಾಲಿಯೋ ಕಾ ಆಯೋಜನ್ ಕಿಯಾ. ಔರ್ 29 ಜನವರಿ ಕೋ ಭಾರತ್ ಬಂದ್ ಕಾ ಐಲಾನ್ ಕಿಯಾ ಔರ್ ಭಾರತ್ ಬಂದ್ ಕರವಾಯಾ. ಇತನಿ ಬಡಿ ಕಾರ್ವಾಯಿ ಭಾರತ್ ಬಂದ್ ಕಿ ಆಜ್ ತಕ್ ಆಜಾದ್ ಭಾರತ್ ಮೇ ಕಿಸಿ ಸಂಘಟನ್ ಕೆ ದ್ವಾರಾ ಈಸ್ ತರಹ ಕಿ ಇತನಿ ಬಡಿ ಕಾರ್ವಾಯಿ ಸಿಟಿಜನ್ಶಿಪ್ ಅಮೆಂಡ್ಮೆಂಟ್ ಆ್ಯಕ್ಟ್ ಕೆ ವಿರೋಧ ಮೇ NRC ಕೆ NPR ಕೆ ವಿರೋಧ ಮೇ ಕಿಸಿನೇ ನಹಿ ಕಿ. ಸಾಥಿಯೋ,
इस दौरान ये जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट NPR और NRC का मामला खड़ा हुआ, तो हमने ये निर्णय लिया कि EVM मशीन के साथ साथ इन मुद्दों को भी जोड़कर EVM भंडाफोड़ परिवर्तन यात्रा के साथ जोड़कर ये अभियान चलाया जाएगा। तो इसलिए साथियों, आज EVM मशीन का भंडाफोड़ करने के साथ साथ सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट NRC और NPR के बारे में भी मैं आपको इसके पीछे जो साजिश है उसका पर्दाफाश, उसका भंडाफोड़ करूंगा। मगर एक बात आप लोगों को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, मैंने देखा भारत भर में मुसलमान सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट NPR NRC के बहुत ज़्यादा विरोध में जागृत हो गए हैं, मैदान में उतर रहे हैं, बड़ी खुशी की बात है। मगर उसके साथ साथ बहुत बड़े दुख की बात है कि EVM मशीन जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट NRC और NPR से हजार गुना ज्यादा खतरनाक मामला है और मुसलमानों की कयादत इसके बारे में मुसलमानों को जगाने का काम नहीं कर रही है, बहुत ज्यादा दुख की बात है। तो क्योंकि मैं ये बात आपको बताना चाहता हूं, थोड़ा आपको समझाना चाहता हूं कि 2004-2009 में कांग्रेस ने EVM मशीन में घोटाला करके चुनाव जीता तो मामला सुप्रीम कोर्ट गया और डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी सुप्रीम कोर्ट इस केस को लेकर गए, तो सुप्रीम कोर्ट ने 8 अक्टूबर 2013 को EVM मशीन के विरोध में निर्णय दिया। मुझे नहीं लगता यहाँ जो पढ़े लिखे लोग हैं उसको इनके बारे में, ये सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के बारे में कोई जानकारी है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि अनपढ़ों को जानकारी नहीं है, मैं ये कह रहा हूँ कि पढ़े लिखे लोगों को जानकारी नहीं है। ये जो EVM मशीन है ये पढ़े लिखे लोगों को गधा बनाने का कार्यक्रम है, अनपढ़ों को गधा बनाने की क्या जरूरत है, तो पहले से जाहिल है। और ये जजमेंट सुप्रीम कोर्ट का है 8 अक्टूबर 2013 का। सुप्रीम कोर्ट ने अपने जजमेंट में पैरा नंबर 29 में लिखा, केवल EVM मशीन के द्वारा फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट चुनाव नहीं हो सकता, फ्री यानी स्वतंत्र चुनाव नहीं हो सकता, फेयर यानी निष्पक्ष चुनाव नहीं हो सकता, ट्रांसपेरेंट यानी पारदर्शी चुनाव नहीं हो सकता। ये बहुत बड़े बड़े शब्द है जो सुप्रीम कोर्ट ने अपने जजमेंट में लिखे। इन शब्दों का क्या अर्थ है? इन शब्दों का अर्थ है चुनाव, सुप्रीम कोर्ट कहना चाहती है, एक लाइन में बताता हूं कि EVM मशीन के द्वारा, केवल EVM मशीन के द्वारा बेईमानी से चुनाव होगा, ईमानदारी से चुनाव नहीं होगा, यह है इसका मतलब। और डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी ने सुप्रीम कोर्ट में जब केस दायर किया तो उसके केवल दो मुद्दे थे कि 2004-2009 में कांग्रेस ने घोटाला करके चुनाव जीता और घोटाला EVM मशीन में चार बड़े फॉल्ट है, इस फॉल्ट का उपयोग करके जीता। EVM मशीन में चार बड़े फॉल्ट क्या है? पहला फॉल्ट है, आपको समझने की जरूरत है,
हर आदमी को समझने की ज़रूरत है, ये बहुत ज़्यादा गंभीर मामला है। मैं आपको थोड़ा उदाहरण देकर समझाता हूँ। पहले बैलेट पेपर हुआ करता था तो चुनाव आयोग बूथ पर आपको कागज का बैलेट पेपर देते थे, तो आप खोलकर उसको देखते थे कि जिस कैंडिडेट को आप वोट देना चाहते हैं उसका चुनाव निशान कहां पर है, और चुनाव निशान देखने के बाद आप उस पर स्टैंप लगाते, मोहर लगाते और फोल्ड करके बैलेट बॉक्स में डाल देते और निश्चिंत होकर अपने घर में चले जाते कि मेरा वोट मैंने जिस कैंडिडेट के नाम पर जमा किया उसी के नाम पर जमा हो गया है। इतना यकीन और विश्वास था। ईवीएम मशीन आई, देखो क्या होता है ईवीएम मशीन। आप ईवीएम मशीन में बटन दबाते हो, लाइट जलता है, बिप का आवाज होता है, आपका वोट मशीन के अंदर चला जाता है। अंदर जाने के बाद वो किस कैंडिडेट के नाम पर जमा होता है आपको कहां दिखाई देता है? कहां दिखाई देता है? एक अनपढ़ आदमी वोट डालने के लिए जाता है, बुजुर्ग आदमी बटन दबाता है, लाइट जलता है, बिप का आवाज होता है, उसको आंखों से देखने की आदत पड़ी है तो वो देखने की कोशिश करता है। वोट कहां गया भाई मेरा? तो चुनाव आयोग का कर्मचारी आता और उस बुजुर्ग अनपढ़ आदमी को कहता, बाबा हो गया है? अच्छा हो गया है? हाँ हो गया है। किधर से आए थे? हाँ इधर से आए थे। इधर चले जाओ। वो सोचते सोचते जाता, कहीं इन लोगों ने मेरे वोट को चुना तो नहीं लगाया, साला धोखाधड़ी तो नहीं किया। हजारों लाखों करोड़ों लोगों ने सोचा। अब मामला सुप्रीम कोर्ट में गया और डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी ने सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को कहा कि ईवीएम मशीन के अंदर जब वोट चला जाता है तो बैलेट पेपर में आंखों से दिखाई देता मगर ईवीएम मशीन में आंखों से दिखाई नहीं देता है, इसलिए वो किसी और के नाम पर ईवीएम मशीन के अंदर जाने के बाद वोट ट्रांसफर किया जा सकता है, इसलिए फॉल्ट नंबर एक। चीफ जस्टिस ने नोट किया, फॉल्ट नंबर एक स्वीकार किया चीफ जस्टिस। हाँ फॉल्ट नंबर एक। फॉल्ट नंबर दो, मैं क्यों बता रहा हूं आप लोगों को, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने स्वीकार किया, आपके स्वीकार करने की जरूरत नहीं है, चीफ जस्टिस ने स्वीकार कर लिया है, आपके मानने की जरूरत नहीं है क्योंकि फैसला आपको नहीं लेना है, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को लेना है, इसलिए सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने माना। हाँ फॉल्ट नंबर एक। फॉल्ट नंबर दो, बैलेट पेपर में जब आप वोट डालते थे तो बैलेट बॉक्स में फिजिकल एविडेंस रहता था 6 महीने तक, पीपल्स रिप्रेजेंटेटिव एक्ट के अनुसार। ईवीएम मशीन में कोई फिजिकल एविडेंस नहीं रहता है तो क्या रहता है? इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड। इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड क्या है? संख्या। तो एक संख्या दूसरी संख्या में जाकर मिक्स हो सकती है। कागज का वोट दूसरे के वोट में जाके मिक्स नहीं हो सकता। कैसे? अगर बीजेपी का स्टैंप लगा हुआ है और दूसरे कागज पर पंजे पर लगा है तो बीजेपी का वोट कांग्रेस के वोट में ट्रांसफर नहीं किया जा सकता कागज में, और कांग्रेस का वोट बीजेपी में ट्रांसफर नहीं किया जा सकता क्योंकि कागज में स्टैंप लगा हुआ है। ईवीएम मशीन में कोई फिजिकल एविडेंस नहीं है, केवल इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड है, केवल संख्या है, ये संख्या दूसरे के नाम पर ट्रांसफर हो जाती है।
मैं आप लोगों को सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, एनआरसी और एनपीआर की माँ के बारे में बता रहा हूँ, बच्चों के बारे में बाद में निपटूंगा। ये जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है, ये एनपीआर है, एनआरसी है, ये ईवीएम के बच्चे हैं, और ईवीएम इसकी माँ है। पहले मैं थोड़ा माँ को निपटता हूँ, उसके बाद एनपीआर, एनआरसी और सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के बारे में आपको बताता हूँ, ताकि आपको पता चले ये खतरनाक खेल किस तरीके से अंजाम दिया जा रहा है। साथियों, तीसरी बात, डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी ने सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को कहा, ईवीएम मशीन में फिजिकल एविडेंस नहीं रहता है, इसलिए फिजिकल वेरिफिकेशन नहीं होता। बैलेट पेपर में फिजिकल वेरिफिकेशन होता था। फिजिकल वेरिफिकेशन का क्या मतलब है? जब बैलेट पेपर होता था तो कोई कैंडिडेट चुनाव हार जाता था, हारने के बाद कहता रिकाउंटिंग होनी चाहिए, रिकाउंटिंग होती थी, तो रिकाउंटिंग में क्या होता था? फिजिकल वेरिफिकेशन होता था कागजों के, वोटों का। जिनको चुनाव के बारे में जानकारी है उनको जानकारी है, फिजिकल वेरिफिकेशन होता था। देखो फिजिकल वेरिफिकेशन कैसे होता है, आपको समझाता हूं। पुणे के पास नगर जिला है, और इस नगर के जिले में एक सीनियर ऑफिसर रिटायर्ड हो गया। मैं वहां कार्यक्रम करने के लिए गया, रात के 11 बजे के बाद सर्किट हाउस पे आके उसने मुझे जगाया, कहा मुझे नींद नहीं आ रही है आपका भाषण सुनने के बाद। मैंने कहा क्या प्रॉब्लम है? कहा कि मैं जब अधिकारी था तो मुझे ऊपर से निर्देश आते थे काउंटिंग सेंटर पर गिनती कैसे करनी है। तो मैंने कहा कैसे करते थे? कहा कि हमको कहा जाता था 25-25 के गट्ठे बांधो। तो मैंने कहा इसमें क्या दिक्कत है? कहा है, क्या दिक्कत है? क्या कहा 25-25 के जब गट्ठे बांधे जाते थे तो ये जो अंदर का हिस्सा है इसमें हमें 23 विरोधी पार्टी के वोटों को अंदर रखने के लिए कहा जाता था, और ऊपर पंजे को रखने के लिए कहते थे, और हम काउंटिंग सेंटर पर जो विरोधी पार्टी के एजेंट हुआ करते थे उनको हम बताते थे पंजा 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 पंजा। तो विरोधी पार्टी के एजेंट स्वीकार कर लेते थे हाँ पंजे का है। फिर अधिकारी ने कहा पीछे, सबसे पीछे 25 के हम सबसे पीछे और पंजा रखते थे, अंदर 23 विरोधी पार्टी के वोट रखते थे, और फिर दोबारा एजेंट को दिखाते थे पंजा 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 पंजा। तो विरोधी पार्टी के एजेंट मान लेते थे हाँ पंजे के 25 के 25 वोट है, और विरोधी पार्टी का कैंडिडेट हार जाता था और पंजे वाला जीत जाता था। हारने वाला कहता नहीं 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 नहीं, रिजल्ट मुझे मंजूर नहीं है, रिकाउंटिंग होना चाहिए। रिकाउंटिंग होती थी और फिजिकल वेरिफिकेशन होता था। अब देखो फिजिकल वेरिफिकेशन कैसे होता है, ये अंदर 23 विरोधी पार्टी के है, अब अंदर है खोल दिए। अब खोलने से क्या हुआ, ऊपर का एक पंजे का और नीचे का एक पंजे का, रिकाउंटिंग में 25 में दो वोट निकलते पंजे के और 23 वोट अंदर से निकलते विरोधी पार्टी के। रिकाउंटिंग में हारा हुआ जीत जाता और जीता हुआ हार जाता। इलेक्शन कमीशन के रिकॉर्ड में रिकॉर्ड अवेलेबल है, सुप्रीम कोर्ट में सबूत के लिए हमने ये डाटा चुनाव आयोग से लिया, हमारे पास भी सबूत है, बगैर सबूत से कोई बात नहीं करूंगा। इस तरह से ये घोटाला होता था तो फिजिकल वेरिफिकेशन में पकड़ा जाता था,
बैलेट पेपर में फिजिकल वेरिफिकेशन होता था, ईवीएम मशीन में फिजिकल एविडेंस ही नहीं होता है तो फिजिकल वेरिफिकेशन का सवाल ही नहीं है। ये तीसरा फॉल्ट सुप्रीम कोर्ट ने नोट किया। चौथा फॉल्ट, फिजिकल एविडेंस नहीं तो फिजिकल वेरिफिकेशन नहीं, फिजिकल वेरिफिकेशन नहीं तो रिकाउंटिंग नहीं, ईवीएम मशीन में रिकाउंटिंग की कोई सिस्टम ही नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने नोटिस इश्यू किया सेंट्रल गवर्नमेंट को, मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री, नोटिस इश्यू हो गया। नोटिस मिलते ही मनमोहन सिंह के हंगामा खड़ा हो गया कि हमारी चोरी पकड़ी गई। 2004-2009 में हमने घोटाला करके चुनाव जीता। इतने में बड़ी खबर आई, लाल कृष्ण अडवाणी चंद्राबाबू नायडू के साथ मिलकर ईवीएम के विरोध में रथ यात्रा निकालने वाले हैं। तो सरकार के हाथ पांव फूल गए, क्या करना होगा। अडवाणी ने बाबरी मस्जिद के दौरान ऐसी रथ यात्रा निकाली थी, देश भर में फसाद हुए थे। यदि अडवाणी ने ईवीएम के विरोध में रथ यात्रा निकाली तो कांग्रेस के जिले जिले में जो दफ्तर हैं उसमें आग लग जाएगी, ईवीएम मशीन इलीगल घोषित हो जाएगी। इलीगल घोषित होने से 2004-2009 में कांग्रेस ने डोमेस्टिक और इंटरनेशनल जो एग्रीमेंट किए वो इलीगल घोषित हो जाएंगे, देश खतरे में पड़ जाएगा। कांग्रेस वालों ने बीजेपी से संपर्क किया और कहा कि अडवाणी जी की यात्रा को रोको। बीजेपी के नेताओं ने कहा वो बड़के नेता हैं, हम नहीं रोक लगा सकते। कांग्रेस ने आरएसएस से नागपुर के हेडक्वार्टर पर संपर्क किया और उन्होंने सोचा अडवाणी जी को केवल आरएसएस ही रोक लगा सकती है। वहां गए, उन्होंने आरएसएस को कहा इससे देश खतरे में पड़ जाएगा, अडवाणी जी को रोकना होगा। आरएसएस ने कहा ठीक है, अडवाणी जी की यात्रा को रोक लगाते हैं, मगर हमें क्या फायदा होगा। तो कांग्रेस ने कहा आपको भी फायदा होगा। क्या फायदा होगा, 2004-2009 में हमने घोटाला करके चुनाव जीता, 2014 में आप घोटाला करके चुनाव जीतो। सरकार हमारी, चीफ इलेक्शन कमिश्नर हमने बनाया, सारे देश के इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज के अधिकारी चुनाव में आपको मदद करेंगे, मीडिया आपको मदद करेगी। आरएसएस ने कांग्रेस को कहा आपने तो 2004-2009 दो बार घोटाला करके चुनाव जीता और आप हमको एक कई बार घोटाला करके चुनाव जीतने के लिए कह रहे हो, बराबरी की बात नहीं है, बराबरी होनी चाहिए। कांग्रेस ने आरएसएस को कहा आप भी दो बार घोटाला करना चाहते हैं, हम तो सोच रहे थे कि आरएसएस के लोग देशभक्त लोग हैं और देशभक्त लोगों को घोटाले से क्या लेना देना, मगर हमें अब मालूम हो गया है कि कांग्रेस जिस तरह से दो नंबरी है उस तरह से आरएसएस भी दो नंबरी है। अगर हमने दो बार घोटाला किया तो आप भी दो बार घोटाला करके चुनाव जीतना चाहते हैं, ओके ठीक है, 2014-2019 में आप घोटाला कर लो, हम चुप रहेंगे। 2004-2009 में हमने घोटाला किया, आप चुप रहना, तेरी भी चुप मेरी भी चुप चिड़ी चुप। भारत की प्रजा को बीजेपी और कांग्रेस, कांग्रेस और बीजेपी ईवीएम में घोटाला करके चुनाव जीत रही है मालूम नहीं होना चाहिए। साथियों, बाद में सेंट्रल गवर्नमेंट ने और चुनाव आयोग ने सुप्रीम कोर्ट में कोई जवाब दाखिल नहीं किया। सुप्रीम कोर्ट ने बात स्वीकार किया, ईवीएम में चार फॉल्ट है। डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी को बुलाया और कहा डॉक्टर साहब ईवीएम में चार फॉल्ट है, हम स्वीकार करते हैं, हमारा सवाल है, एक सवाल है, ईवीएम में फॉल्ट है, कमियां खामियां हैं, इसको दुरुस्त करने के लिए आपके पास कोई सुझाव है। है क्या सुझाव है। डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी ने सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को कहा
कि ईवीएम मशीन के पहले हमारे देश में एटीएम मशीन थी। एटीएम से जब ग्राहक पैसा निकालते हैं रसीद आती है। आपके अकाउंट में 1,00,000 रुपया था, आपने 5,000 रुपया निकाला, 95,000 आपके अकाउंट में राशि बाकी है। ग्राहक देखता है, उसकी तसल्ली होती है, एटीएम मशीन ईमानदारी से काम कर रही है। अगर एटीएम मशीन ईवीएम मशीन के पहले हमारे देश में है और ग्राहक को रसीद देती है, तो ईवीएम मशीन बाद में आई तो ईवीएम मशीन वोटर्स को, किस कैंडिडेट को वोट दे रहा है उसकी रसीद क्यों नहीं देती? वोटर्स को रसीद क्यों नहीं देती? एटीएम देती है तो ईवीएम क्यों नहीं दे सकती? इंडिया में एटीएम मशीन तो पहले से है। पहला सवाल चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को पूछा। दूसरा, यदि टेक्नोलॉजी इंडिया में ही है, अमेरिका, जर्मन, जापान से लाने की जरूरत नहीं है, तो ईवीएम मशीन बनाने वाले भारतीय कंपनियों ने एटीएम मशीन की टेक्नोलॉजी ईवीएम में क्यों नहीं लगाई? सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया, चुनाव आयोग को कहा एटीएम मशीन की टेक्नोलॉजी ईवीएम में लागू किया जाए। चुनाव आयोग ने नई मशीन बनाई, मशीन का नाम रखा VVPAT, वी फॉर वोटर, वी फॉर वेरिफिएबल, पी फॉर पेपर, ए फॉर ऑडिट, टी फॉर ट्रेल, पेपर ट्रेल मशीन बनाए। 1 अक्टूबर को प्रयोग सफल हुआ। अक्टूबर 1 को सुप्रीम कोर्ट के टेबल पर डाटा रखा, 8 अक्टूबर को सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दिया और अपने जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने लिखा 2014 के चुनाव में ईवीएम मशीन को पेपर ट्रेल मशीन लगाकर चुनाव करवाया जाए। ईवीएम मशीन अगर घोटाला करेगी तो पेपर ट्रेल मशीन फिजिकल एविडेंस होने की वजह से घोटाला पकड़ने का काम करेगी। ईवीएम अगर घोटाला करेगी तो पेपर ट्रेल मशीन में कागज बाहर निकलेगा, ये घोटाला पकड़ेगी। सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया, चुनाव आयोग ने 2014 के चुनाव में पेपर ट्रेल मशीन नहीं लगाया। 16 मई 2014 को रिजल्ट आया, बीजेपी को 31% वोट पड़े और 283 लोकसभा की सीटें जीती। हमारे किसी पढ़े लिखे लोगों को कुछ पता है नहीं। अब हमने डाटा कलेक्ट किया चुनाव आयोग से और डाटा कलेक्ट करने के बाद देखा किसी राजनीतिक दल को 2014 के पहले 31% वोट बीजेपी को पड़े, 31% वोटों के आधार पर किसी राजनीतिक दल को 272 सिंपल मेजॉरिटी मिली, तो पता चला किसी भी पार्टी को नहीं मिली। और अगर 31% वोटों के आधार पर बीजेपी को अगर 283 सीटें मिली और बाकी किसी दल को 272 भी नहीं मिली, तो सिद्ध हो गया आ डाटा के साथ घोटाला करके चुनाव जीता गया। दो कारण, पेपर ट्रेल मशीन सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर देने के बाद भी घोटाला पकड़ने वाली मशीन नहीं लगाई, सबूत नंबर एक, और 11 सीटें सिंपल मेजॉरिटी से बीजेपी को ज़्यादा मिली, दो सबूत के आधार पर हमने कहा घोटाला हुआ। हमने जून 2014 से अभियान शुरू कर दिया। मैंने चुनाव आयोग को लेटर लिखा कि सुप्रीम कोर्ट ने पेपर ट्रेल मशीन लगाने का आदेश दिया, क्यों नहीं लगाया? सुप्रीम कोर्ट ने मुझे लिखित रूप से लेटर लिखकर जवाब दिया, कहा नरेंद्र मोदी घोटाला पकड़ने वाली मशीन लगाने के लिए, खरीदने के लिए पैसा नहीं दे रहा है। मैंने चुनाव आयोग को कहा भारत सरकार की ट्रेजरी नरेंद्र मोदी के बाप की जागीर है, ये कोई बनिया की दुकान है जो बनिया मालिकाना हक बता रहा है। मैंने सुप्रीम कोर्ट में केंद्र सरकार के विरोध में केस दायर कर दिया।
नोटिस इशू हुए, 3,567 करोड़ रुपया मेरी नोटिस मिलते ही नरेंद्र मोदी ने मंजूर किया। 24 अप्रैल 2017 को सुप्रीम कोर्ट ने मेरे केस में मेरे फेवर में निर्णय दिया। 2019 के चुनाव में हर ईवीएम मशीन को पेपर ट्रेल मशीन लगी होगी। आप लोगों ने 2019 के चुनाव में हर ईवीएम मशीन को पेपर ट्रेल मशीन अर्थात घोटाला पकड़ने वाली मशीन जो लगी हुई देखी, वो किसी गहरे अहरे गहरे नत्थु खैरे ने नहीं, वामन मेश्राम के द्वारा लगवाई गई। ये सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट, ये कॉपियां डॉक्यूमेंट्री एविडेंस लेकर मैं क्यों चलता हूं कि कोई कांग्रेसी कोई बीजेपी वाला आदमी मिलेगा कहेगा मुझे कि आप झूठ बोल रहे हो, तो उसके मुंह पर फेंक के मारने के लिए साथ में लेके चलता हूं। ए ले ले, अंग्रेजी अगर समझ में नहीं आती तो मेरे पास आ जा, ट्रांसलेट करके समझाता हूं इसमें क्या लिखा हुआ है। साथियों, इस तरह से 2019 के चुनाव में जब मैंने सुप्रीम कोर्ट में केस जीता तो यह तय हुआ था कि बीजेपी चुनाव नहीं जीतेगी 2019 में, पक्का हो गया। जैसे ही मैंने ये सारा डाटा दोबारा इकट्ठा किया तो देखकर हैरान हो गया। फरवरी 2014 को चुनाव आयोग ने कांग्रेस की सरकार को प्रस्ताव भेजा कि पेपर ट्रेल मशीन से निकलने वाले कागजी मतपत्रों की वजह से घोटाला पकड़ा जाएगा, इसलिए भविष्य में चुनाव आयोग केंद्र सरकार को घोटाला में मदद नहीं करेगी। तो केंद्र सरकार कांग्रेस ने चुनाव आयोग को कहा कि कोई उपाय होगा, कहा उपाय है, क्या उपाय है, पेपर ट्रेल मशीन से निकलने वाले कागजी मतपत्रों की गिनती पर रोक लगानी होगी। ये कैसे रोक लगेगा, पीपल्स रिप्रेजेंटेटिव एक्ट में अमेंडमेंट करना होगा। चुनाव आयोग ने प्रस्ताव भेजा, डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है हमारे पास, केंद्र सरकार कांग्रेस ने अमेंडमेंट किया, डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है हमारे पास, और पेपर ट्रेल मशीन से निकलने वाले कागजी मतपत्रों की गिनती को रोक लगा दिया। 56C, 56D, 49MA ए रूल में अमेंडमेंट कर दिया, सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया, दोबारा केस दायर कर दिया। जब दोबारा केस दायर कर दिया तो चुनाव आयोग के पास इसका कोई जवाब नहीं था, तो उसने 18 जनवरी को अपना वकील ही नहीं भेजा। चीफ जस्टिस को बहुत गुस्सा आया, उन्होंने ऑर्डर दिया कि चुनाव आयोग ने वकील क्यों नहीं भेजा, 24 घंटे के अंदर जवाब दे। दूसरे दिन वकील हाजिर हो गया, मेरे परिवार में मौत हो गई इसलिए नहीं आया। चीफ जस्टिस ने कहा जूनियर लॉयर तो होगा आपके पास, तो खबर देने के लिए क्यों नहीं भेजा, वकील चुपा कुछ नहीं बोला। चीफ जस्टिस को डाउट हो गया सुप्रीम कोर्ट का वकील झूठ तो नहीं बोल रहा है, दूसरा ऑर्डर दिया कि जो तुम ओरल कह रहे हो हलफनामा दाखिल करो। अब वकील को लगा साला मरा ही नहीं है तो हलफनामा कैसे दाखिल करूं, वो दूसरे दिन और हाजिर हुआ और हलफनामा लेकर गया और कहा नहीं नहीं मरा नहीं, बीमार था। सिद्ध हो गया चुनाव आयोग का वकील सुप्रीम कोर्ट में झूठ बोल रहा है। क्यों बोल रहा है, हमने जो सवाल चुनाव आयोग को पूछे चुनाव आयोग के पास उसका कोई जवाब नहीं था, इसलिए मैं सारे देश भर में कह रहा हूं ईवीएम मशीन चोर है, चुनाव आयोग चोरों का सरदार है। और जो मैं कह रहा हूं अगर चुनाव आयोग को बुरा लगता है तो मेरे खिलाफ FIR दाखिल कर ले, फिर मैं चुनाव आयोग को निपटता हूं। चुनाव आयोग को मालूम है वामन मेश्राम के केस में जो सवाल पूछे गए उसका कोई जवाब नहीं है, हमारी केस अभी भी सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है, कोई जवाब अभी तक नहीं दिया, तो किस मुंह से FIR दाखिल करेगा जब हमारे सवाल का ही जवाब नहीं है। आप लोगों को यह तो मालूम नहीं है कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का जो कानून है या कंटेम्प्ट ऑफ चुनाव आयोग हमारे खिलाफ अवमानना की केस भी दायर नहीं कर सकता। अवमानना की केस का मतलब समझते हो, अगर मैं झूठ बोल रहा हूं
तो अवमानना हो रही है, अगर मेरे पास सबूत है तो कोई अवमानना होती नहीं है। ये चुनाव आयोग को मालूम है। चुनाव आयोग ने सैयद सूजा, जिसने लंदन में प्रेस कॉन्फ्रेंस लेकर ईवीएम का घोटाला कैसा होता है बताया, तो चुनाव आयोग ने दिल्ली में सैयद सूजा पर एफआईआर दाखिल किया। मैंने चुनाव आयोग को कहा, अरे मैं लंदन में नहीं बोल रहा, मैं इधर बोल रहा, इधर मैंगलोर में, मैंगलोर कर्नाटका में है, कर्नाटक भारत में है, और मैं भारत में ही हूं, भागा हुआ नहीं हूं अमेरिका और लंदन में, इधर अचो, तो मेरे खिलाफ एफआईआर नहीं क्यों नहीं कर रहे हो। चुनाव आयोग के पास हमारे खिलाफ किसी प्रकार का कोई केस करने के लिए कोई सबूत नहीं है। सबूत तो हमारे पास है, सबूत तो हमारे पास है। इसलिए साथियों, इन लोगों ने 2019 के चुनाव में दोबारा हेराफेरी करने के लिए और बीजेपी को चुनाव जितवाने के लिए कांग्रेस ने फरवरी 2019 में सुप्रीम कोर्ट में मेरी केस को सैबोटेज करने के लिए केस दायर कर दिया, और बीजेपी ने एक औरत को चीफ जस्टिस पर आरोप लगाने के काम पर लगा दिया। आप लोगों को बताए, 19 में चीफ जस्टिस रंजन गोगोई पर एक औरत ने चरित्र हनन का आरोप लगाया, वो हमारी केस के दौरान था, हमारी केस चल रही थी, सारे देश के अखबारों ने खबर छापी, मगर कहीं पर भी खबर नहीं छापी गई, ये हमारी केस के दौरान चल रहा था। हम तो समझ गए थे कि ये सारा मैनेजमेंट चल रहा है। 7 जज की बेंच बैठी वर्तमान चीफ जस्टिस की अध्यक्षता में, ये वर्तमान चीफ जस्टिस जो है नागपुर का है और आरएसएस का सेंट्रल लेवल का उसका दादा लीडर था, ये उसका आरएसएस का लीडर था सेंट्रल लेवल पर, उसका दादा, उसका पोता चीफ जस्टिस है अभी, उसकी अध्यक्षता में 7 जज के बेंच बैठी, उन्होंने रंजन गोगोई को निर्दोष छोड़ दिया। जस्टिस पटनायक की अध्यक्षता में उस औरत की जांच बैठी, जस्टिस पटनायक ने उस औरत को निर्दोष छोड़ दिया। दुनिया के इतिहास में, जुडिशियरी के इतिहास में आरोप करने वाला भी निर्दोष, आरोपी भी निर्दोष, साला ऐसा तो कभी हुआ ही नहीं। तो हम समझ गए कि ये हमारी केस को साइड ट्रैक करने का मामला है। ऐसे ही हुआ, कांग्रेस की बात को स्वीकार किया गया, हमारी केस को साइड ट्रैक किया गया, तो मैंने दोबारा रिवीजन सुप्रीम कोर्ट में दाखिल कर दिया। अभी तक चुनाव आयोग ने हमारे किसी सवाल का कोई जवाब नहीं दिया, मगर 23 मई को 2019 को रिजल्ट आया। क्विंट नाम के सोशल मीडिया ने जो डाटा डिक्लेयर किया उसमें कहा 373 लोकसभा में से 220 लोकसभा में 54.5 लाख वोट ज्यादा निकले और बीजेपी ने चुनाव जीता। 303 में 220 सीटें बीजेपी ने घोटाला करके जीती। बीजेपी ने केवल 83 सीटें ईमानदारी से जीती। 153 लोकसभा क्षेत्रों में लोगों ने जितने वोट डाले उससे कम निकले, विरोधी पार्टी हार गई। जहां विरोधी पार्टी को हरवाना था वोटों को कम निकाला गया, जहां बीजेपी को जितवाना था 54.5 लाख वोट ज्यादा निकाले गए। ये मैं ऑन रिकॉर्ड बोल रहा हूं, ये देख रहे हो ना, ये रिकॉर्ड में बोल रहा हूं। नहीं नहीं, मैंने ऐसा बोला ही नहीं, ऐसा पीछे लेने वाला गांडू आदमी नहीं हूं मैं, सबूतों के साथ बोल रहा हूं। और सुप्रीम कोर्ट में फरवरी में 19 के चुनाव की केस डाल रहा हूं सारे सबूतों के साथ। पिंड के पत्रकार चीफ इलेक्शन कमिश्नर के पास गए, ये कैसे हुआ? चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने जवाब दिया, क्या जवाब दिया? ये चुनाव आयोग के साइट पर हम लोगों ने डाटा धीरे धीरे अपलोड किया, इस वजह से हुआ।
तो क्विंट के पत्रकारों ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को पूछा, जब आपने आपने डाटा धीरे धीरे अपलोड किया तो ज्यादा ज्यादा वोट कैसे निकले? आपने डाटा धीरे धीरे डाला तो ज्यादा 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 54.5 लाख वोट कैसे निकले? ज्यादा? चीफ इलेक्शन कमिश्नर के पास कोई जवाब नहीं था। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने हैरान करने वाली एक्शन लिया, सारे देश के अधिकारियों को सीक्रेट मैसेज भेजा और सीक्रेट मैसेज में लिखा था, ये डाटा टैली नहीं हो रहा है। आप सोचते होंगे कि मेश्राम जी, जब ये सीक्रेट मैसेज था तो आपको कैसे मिला? तो हम लोग तो बदमाशों के पीछे ही पड़े हुए, हमारे पास कोई काम धंधा तो है नहीं। तो ये सीक्रेट मैसेज की कॉपी हमारे पास भी है, जो अभी सुप्रीम कोर्ट में इविडेंस के लिए दी जाएगी, सबूत के लिए दिया जाएगा। और उसमें लिखा था 30 मई तक ये डाटा दोबारा भेजा जाए टैली करके। टैली करके अधिकारियों ने भेजा, मगर वो टैली करके भेजा हुआ डाटा किसी भी आरटीआई कार्यकर्ताओं को देने से चुनाव आयोग ने इनकार कर दिया। क्यों? क्योंकि वो टैली हुआ नहीं। तीसरी बात, भयंकर बात, 2019 के चुनाव में हैरान हो जाओगे सुनकर, एक आरटीआई के कार्यकर्ता ने ईवीएम मशीन बनाने वाले कंपनी को पूछा, कितनी मशीनें चुनाव आयोग को दी? कंपनी ने कहा 40 लाख। फिर उसने चुनाव आयोग को लेटर लिखा, पूछा आपके पास मशीनें कितनी? चुनाव आयोग ने लिख कर दिया 20 लाख। कंपनी कह रही है 40 लाख दिया, चुनाव आयोग कह रहा है 20 ही लाख है। तो उसको पता चला 20 लाख मशीन मिसिंग है, गायब है, और उसने वीडियो तैयार किया। वीडियो में कहा चुनाव आयोग के पास जो मशीनें हैं उस पर चुनाव नहीं होगा, जो मशीनें मिसिंग है उस पर चुनाव होगा। आप सोचते होंगे तो बहुत ही भयंकर बात है, इसका कोई सबूत आपके पास है? लो दो सबूत। सबूत नंबर एक, उत्तर प्रदेश के गाजीपुर में अफजाल अंसारी चुनाव लड़ रहे थे, उसका बड़ा भाई मुख्तार अंसारी डॉन है कहते हैं, उसके हथियारबंद दस्तों ने मिसिंग मशीनों का ट्रक पकड़ा। वो ट्रक काउंटिंग सेंटर पर काउंटिंग के लिए लाया जा रहा था, जब वो ट्रक पकड़ा तो उन्होंने रोक दिया, काउंटिंग जारी थी। जब तक काउंटिंग पूरी नहीं हुई, अफजाल अंसारी को कलेक्टर ने सर्टिफिकेट नहीं दिया, तब तक उस ट्रक को उन्होंने नहीं छोड़ा। जब सर्टिफिकेट, अफजाल अंसारी चुनाव जीत गए, सर्टिफिकेट मिला, उसके बाद वो ट्रक छोड़ा गया। सोशल मीडिया में सारा का सारा पूरा मामला आंखों से दिखाई दे रहा था। सबूत नंबर एक। मगर भयंकर बात क्या है इसमें, मायावती और अखिलेश यादव ने गठबंधन किया था, वो एक भी ट्रक नहीं पकड़ पाए, चुनाव हार गए। अफजाल अंसारी का भाई मुख्तार अंसारी, उसने मिसिंग मशीन का ट्रक पकड़ा, उसका भाई चुनाव जीत गया। मायावती अखिलेश चुनाव हार गए। सबूत नंबर एक। सबूत नंबर दो, नागपुर में नितिन गडकरी जो कैबिनेट मिनिस्टर है नरेंद्र मोदी के मंत्रालय में, उसके विरोध में नाना पटोले चुनाव लड़ रहे थे, उसके पास एक डिवाइस था, डिवाइस में डाटा था, जिन मशीनों पर नागपुर के वोटर्स ने वोट डाला उन मशीनों के सीरियल नंबर थे। जब काउंटिंग शुरू हुई तो वो सीरियल नंबर की मशीनें जिस पर नागपुर के लोगों ने वोट डाला था, मशीनें गायब थी, और जिन मशीनों पर नागपुर के लोगों ने वोट नहीं डाला वो मशीनें काउंटिंग सेंटर पर कलेक्टर ला रहे थे। नाना पटोले ने कलेक्टर से झगड़ा किया, कलेक्टर ऊपर के आदेश पर अमल कर रहा था, उसने नहीं माना, वो नागपुर हाईकोर्ट में गया, हाईकोर्ट ने नोटिस इशू किया, चुनाव आयोग ने अभी तक जवाब नहीं दिया। दोबारा नागपुर हाईकोर्ट ने नोटिस इशू किया, अभी तक 8 महीने हो गए, अभी तक चुनाव आयोग ने कोई जवाब नहीं दिया, ना चुनाव आयोग के पास कोई जवाब है।
साथियों, नाना पटोले जब हाई कोर्ट गए तो कांग्रेस हाई कमांड ने उसको बीजेपी के विरोध में हाई कोर्ट जाने का मना किया। क्यों? क्योंकि कांग्रेस बीजेपी का गठबंधन था ईवीएम घोटाले पर। वो उसने नहीं माना, वो नागपुर हाई कोर्ट में गया। अब कांग्रेस की सरदर्दी हो गई कि नाना पटोले को चुप कैसे कराया जाए, तो अब महाराष्ट्र विधानसभा का नाना पटोले को सभापति बनाया गया ताकि चुप कराया जा सके। मेरे वकील को सुप्रीम कोर्ट को कहा, जरा नाना पटोले के संपर्क करो कि अगले हियरिंग में क्या वो हाजिर होने वाले हैं। मेरे वकील ने संपर्क किया और पूछा, आप अगले केस में आने वाले हैं क्या? कहा कि नहीं, दूसरी तारीख ले लो। इसका मतलब है कि अभी कोई मैनेजमेंट वो हो जाएगा। कांग्रेस बीजेपी, बीजेपी कांग्रेस, चचेरे चचेरे, मौसेरे मौसेरे, भाई भाई लोग हैं, अब मिलकर सारा खेल कर रहे हैं। साथियों, आखिरी बात, भयंकर बात, चुनाव आयोग के साइट पर जाके देखो, रिजल्ट के बारे में लिखा हुआ है प्रोविजनल। ये रिजल्ट प्रोविजनल है, ऑथेंटिकेट नहीं है। ये प्रोविजनल रिजल्ट से नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बना हुआ है। 2 महीने में ऑथेंटिकेट डाटा टैली करके दुनिया में घोषित करना पड़ता है। भारत के चुनावी इतिहास में 2019 के चुनाव का पहला डाटा है जो अभी तक ऑथेंटिकेट घोषित नहीं है। ऐ किसी पढ़े लिखे आदमी को पता? ये तो नहीं कह रहा हूं कि अनपढ़ आदमी को पता है क्या, है किसी को पता? इतना बड़ा मामला चल रहा है। अभी तक डाटा जून जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी 8 महीने हो गए, अभी तक चुनाव आयोग ने ऑथेंटिकेट डाटा घोषित नहीं किया। इसका मतलब है चुनाव आयोग भी ऑथेंटिकेट डाटा घोषित नहीं कर सकती। इसे सिद्ध है घोटाला 200% हुआ। यही केस लेकर हम लोग सुप्रीम कोर्ट में फरवरी में जा रहे हैं। साथियों, तो अभी तक मैंने आप लोगों को ईवीएम मशीन बताया, घोटाला कैसा करते। अभी भयंकर बात आपको बताता हूं आप लोगों को, क्योंकि मुस्लिम लोग जो है सीएए के बारे में बहुत संवेदनशील है। मगर सीएए आया कैसे? अटल बिहारी वाजपेयी और अडवाणी बीजेपी के सबसे बड़े नेता अपने जिंदगी में पूरी ताकत लगाकर 182 सीटें कभी नहीं जीतवा पाए। नरेंद्र मोदी अटल बिहारी अडवाणी का चादर बिछाने वाला कार्यकर्ता 303 सीटें कैसे जीतवा सकता है? ये नरेंद्र मोदी अटल बिहारी अडवाणी की चादर बिछाने वाला कार्यकर्ता 303 कैसे जीतवा सकता है? क्या रहस्य है? ईवीएम। और ईवीएम से कैसे जीता? कांग्रेस ने 2004-2009 में घोटाला किया, घोटाला पकड़ा गया, इसलिए कांग्रेस ने समझौता किया। बीजेपी आरएसएस से समझौता करने की वजह से बीजेपी 2014-2019 में घोटाला करके चुनाव जीती। चुनाव ईवीएम में जीतने की वजह से सिटीजनशिप अमेंडमेंट आया। बीजेपी अगर चुनाव पूर्ण बहुमत से नहीं जीतती, सिटीजनशिप अमेंडमेंट आता, एनआरसी आता, एनपीआर आता? बिल्कुल नहीं आता। इसका मतलब यह है कि ईवीएम सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट की, एनआरसी की, एनपीआर की मां है और कांग्रेस दादी है। ये जो शैतानी देश में आज हम लोग भुगत रहे हैं, इस शैतानी के जड़ में कांग्रेस है। बीजेपी वाले बहुत सज्जन लोग हैं ऐसा मेरा कहना है, वो तो बदमाश, खुल्लम खुल्ला बदमाश। बीजेपी वाले खुल्लम खुल्ला बदमाश
और ये कांग्रेस वाले छुपे हुए बदमाश, बस इतना ही फर्क है और ज्यादा फर्क नहीं। खुल्लम खुल्ला जो दुश्मन होता है वो ईमानदार दुश्मन होता है, और जो छुपा हुआ दोस्त होता है वो मुनाफिक होता है। मुनाफिक समझते हो? है मुनाफिक समझते हो? अरे मुसलमानों को मुनाफिक नहीं समझेगा तो किसको समझ में आएगा? है अरेबिक शब्द है, कुरानिक शब्द है। ए मुनाफिक लोग हैं, वाफी की बोली बोलते हैं और छुराफी के पीठ में झोंपते हैं। तो सावधान रहने के लिए समझा रहा हूं कि ये CAA NRC उन लोगों के वजह से आई है, पहली बात। क्योंकि कांग्रेस वालों के साथ, नेहरू के साथ, इंदिरा गांधी के साथ, सोनिया गांधी के साथ हमारा कोई निजी झगड़ा है? सोनिया गांधी के जमीन में वामन मेश्राम के ढोर डंगर जाके चर रहे हैं, या सोनिया गांधी के ढोर डंगर वामन मेश्राम के खेती में आके चर रहे हैं? इस वजह से हमारा कोई निजी झगड़ा है? निजी झगड़े का मामला नहीं है, ये झगड़ा सिद्धांत का है कि लोगों के वोटों से MLA MP चुनकर जाए या EVM के चोरी से चुनकर जाए, सिद्धांत का मामला है। हमारा कहना यह है कि सारे दुनिया में अमेरिका, जापान, जर्मनी, जितने यूरोपियन देश है कहीं EVM है? हमारा देश में 70% लोग अभी भी आधे पढ़े लिखे लोग हैं, जो टेक्नोलॉजी में एडवांस देश है उन्होंने EVM नहीं रखा, चोरी करने के मकसद से रखा गया है। सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट नरेंद्र मोदी ने या बीजेपी ने, RSS ने पाकिस्तान का नाम लेकर बनाया कानून है। नाम किसका लिया? पाकिस्तान का। आपको राजनीति थोड़ी समझाता हूं क्या है इसके पीछे। पाकिस्तान का नाम लेकर बनाएंगे, जो लोग विरोध करेंगे तो बीजेपी वाले कहेंगे अच्छा तो तुम पाकिस्तान समर्थक हो, मुंह बंद करने के लिए, अच्छा तो तुम पाकिस्तान समर्थक हो। पाकिस्तान का नाम लेकर कानून बनाया कि पाकिस्तान में गैर मुसलमानों पर अत्याचार होते हैं, अगर वो गैर मुसलमान भारत में आते हैं तो उनको हम नागरिकता देंगे, मानवीय आधार पर नागरिकता देंगे। भारत सरकार ने बयान दिया, प्रधानमंत्री ने बयान दिया, तो लोगों को लगता है भाई गलत बात तो नहीं है। अगर एट्रोसिटी होती है, कोई दुखी होकर भारत में आता है तो उसको नागरिकता दी जाएगी, सुनने में कितना अच्छा लगता है? बहुत अच्छा। क्या ये नरेंद्र मोदी को महात्मा नरेंद्र मोदी कहना चाहिए? कितना महान आदमी है भाई। मगर असली मंशा ये नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान में जब पाकिस्तान बना तो ये नेहरू गांधी ने बनाया। अभी हमारे पास एक वीडियो आया, BBC पर नेहरू जी इंटरव्यू दे रहे हैं कि मुस्लिम लीग की परेशानी से तंग आकर हमने पाकिस्तान बनाया। क्या बोल रहे हैं जवाहरलाल जी? मुस्लिम लीग से परेशान होकर हमने पाकिस्तान बनाया। हमको तो यही बताया मोहम्मद अली जिन्होंने बनाया, मुसलमानों ने बनाया। और जवाहरलाल नेहरू BBC के इंटरव्यू में कह रहे हैं कि मुस्लिम लीग से परेशान होकर हमने पाकिस्तान बनाया। बड़ी हैरान करने वाली बात। और जब यह बना तो कुछ भारत के मुसलमान पाकिस्तान गए, वहां पर उनको मुहाजिर कहा जाता है। तो मुसलमान पर भी अन्याय होता है, केवल गैर मुसलमान पर ही अन्याय नहीं होता है। दुनिया में एक खास बात आपको बताता हूं, जिस देश में जिस धर्म की संख्या ज्यादा और जिसकी कम, उसके ऊपर ज्यादा संख्या वाले लोग अन्याय करते हैं। ये उदाहरण केवल पाकिस्तान के लिए नहीं, श्रीलंका में बुद्धिस्ट लोग ज्यादा है तो तमिल लोगों पर वहां अन्याय होता है, ब्रह्मदेश में बुद्धिस्ट लोग ज्यादा है, रोहिंग्या मुसलमानों पर अन्याय हुआ। तो केवल बहुसंख्यक लोग जिस किसी देश में होते हैं वो अल्पसंख्यकों के साथ ऐसा ही व्यवहार होता है, आमतौर पे ये दिखाई देता है।
और अगर ये सही है तो भारत सरकार ने जो कानून बनाया सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, तो जो लोग पाकिस्तान भारत से पाकिस्तान गए अगर वहां उन पर अन्याय हो रहा है उनको मुहाजिर कहा जा रहा है। अल्ताफ हुसैन को पाकिस्तान से भागकर लंदन में राजनीतिक शरण लेनी पड़ी, मुहाजिर कौमी मूवमेंट का नेता अल्ताफ हुसैन, मौलाना अल्ताफ हुसैन उसका नाम है। मुहाजिर कौमी मूवमेंट आंदोलन का नाम है। तो मैं ये कहता हूं कि अगर जो मुहाजिर कौमी मूवमेंट में या जो मुहाजिर कहे जाने वाले मुसलमान हैं अगर उन पर भी पाकिस्तान में अन्याय अत्याचार होता है तो भारत के कानून में अगर मुसलमान अत्याचारी भारत में आता है उसको भी इजाजत होनी चाहिए थी। हमारे देश का संविधान आर्टिकल 14 के तहत नागरिकों को धर्म के आधार पर भेदभाव नहीं करता है, इक्वेलिटी बिफोर लॉ, सारे नागरिकों को समान माना जाएगा और धर्म के आधार पर किसी के साथ भेदभाव नहीं होगा। अगर यह कानून ऐसा बनाया जाता तो यह हंगामा देश में खड़ा नहीं होता। मुसलमानों को भेदभाव के आधार पर बाहर रखा गया और यही इसके पीछे रहस्य है, और रहस्य और भी है, इस रहस्य को समझने की जरूरत है। मैं आपको एक और बात समझाना चाहता हूं जो बहुत अहम है, क्योंकि यहां पर क्या लिखा हुआ है सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट में, क्या लिखा है? नरेंद्र मोदी ने कहा, अमित शाह ने कहा कि हमने कानून में मुसलमान का नाम लिखा कि मुसलमान के साथ भेदभाव होगा, लिखा तो नहीं लिखा, तो क्या लिखा है? जैन अगर पाकिस्तान से आता है तो नागरिकता मिलेगी, बुद्धिस्ट आता है तो नागरिकता मिलेगी, सिख आता है तो नागरिकता मिलेगी, हिंदू आता है तो नागरिकता मिलेगी, ये सब आते हैं तो नागरिकता मिलेगी, धर्म के नाम पर लिखा। मुसलमान आता है तो नागरिकता मिलेगी, लिखा नहीं। होशियारी और चालाकी से ड्राफ्ट तैयार किया, ये आते ये आते ये आते इनको मिलेगी, मुसलमान आता है ऐसा लिखा ही नहीं। इसका मतलब है मुसलमान का नाम डिलीट किया, और मुसलमान का नाम डिलीट किया तो धर्म के आधार पर भेदभाव की बात है। अगर धर्म के आधार पर भेदभाव की बात है तो भारत के संविधान के अनुसार ये मौलिक अधिकार का उल्लंघन है। तो नरेंद्र मोदी अमित शाह ने क्या कहा, भारत के मुसलमानों के साथ हम कोई भेदभाव कर रहे हैं? पाकिस्तान से आने वाला जो मुसलमान है उसके लिए हम कह रहे हैं, भारत के किसी मुसलमान के साथ हम भेदभाव नहीं कर रहे हैं। मगर मैं आपको कहना चाहता हूं, तो आपने कानून बनाया और यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन के चार्टर पर भारत सरकार ने साइन किया, और धर्म के आधार पर भेदभाव करने वाला कानून नहीं बनाया जा सकता जो यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन का चार्टर है उसके अनुसार, मगर आपने बनाया। अमेरिका की धार्मिक भेदभाव कमिटी है, उसने कहा यह कानून भेदभाव करने वाला है। यूरोपीय संसद का मेरे पास अभी एक डॉक्यूमेंट आया, आप सुनकर हैरान कर हो जाओगे कि मेरे पास ऐसे कुछ डॉक्यूमेंट है। यूरोपियन यूनियन के 754 सांसद है, उसमें 626 सांसदों ने इस कानून का विरोध किया, इसका मतलब है 2/3 मेजॉरिटी से यूरोपियन यूनियन के लोगों ने इसका विरोध किया। अभी प्रधानमंत्री का दौरा है यूरोप में, इसलिए वोटिंग रोका है, वोटिंग प्रधानमंत्री वापस जाने के बाद होगा, मगर 626 सांसदों ने ऑलरेडी साइन कर दिया है तो 2/3 मेजॉरिटी के पास होगा। भारत सरकार का कहना है कि ये हमारे देश के आंतरिक मामले में हस्तक्षेप करने का मामला है,
मानव अधिकार आंतरिक मामला नहीं है, इंटरनेशनल मामला है, ये तो मानव अधिकार का उल्लंघन है। ये केवल भारत का आंतरिक मामला नहीं है कि तुम मानव अधिकार का उल्लंघन करो, मानव अधिकार का उल्लंघन भारत का आंतरिक मामला नहीं, इंटरनेशनल मामला है, ये भी बात गलत है। अब ये एनआरसी के बारे में थोड़ा आपको बताना चाहता हूं, एनआरसी क्या है? मुसलमान ऐसा मानते हैं कि ये कानून केवल मुसलमानों से भेदभाव करेगा, गलत। आसाम में 19,48,000 लोगों को नागरिकता के अधिकार से वंचित किया, उसमें 5,00,000 मुसलमान है। 14,48,000 SC ST OBC के लोग हैं। मुसलमानों से 3 गुना ज्यादा SC ST OBC के लोग हैं। तो ये केवल मुसलमानों का मामला नहीं है, अगर है तो सबसे ज्यादा SC ST OBC का है और दूसरे नंबर पर मुसलमानों का मामला है। मगर देश में क्या हो रहा है, क्या चर्चा चल रही है? बीजेपी कह रही है मुसलमानों के साथ भेदभाव होगा, कांग्रेस कह रही है मुसलमानों के साथ भेदभाव होगा, कम्युनिस्ट कह रहे हैं मुसलमानों के साथ भेदभाव होगा, मीडिया कह रहा है मुसलमान के साथ भेदभाव होगा, जो मीडिया नरेंद्र मोदी का विरोधी है वो भी कह रहा है मुसलमान से भेदभाव होगा। हैरान करने वाली बात है कि 14,48,000 SC ST OBC के लोग है, कोई भी नहीं कह रहा है SC ST OBC से भेदभाव होगा। क्यों ऐसा रूलिंग एंड अपोजिशन पार्टी ऐसा क्यों कह रही है? उसके पीछे मकसद है कि कांग्रेस और बीजेपी, बीजेपी और कांग्रेस ये सोचती है कि मामला हिंदू मुसलमान, हिंदू मुसलमान, हिंदू मुसलमान का मामला खड़ा हो जाए। SC ST OBC का मामला बीच में अगर लाया गया तो हिंदू मुसलमान का मामला खड़ा नहीं होगा, और एक बार हिंदू मुसलमान का मामला खड़ा होता है तो कुछ हिंदुओं का फायदा बीजेपी को होगा, कुछ हिंदुओं का फायदा कांग्रेस को होगा, कुछ हिंदुओं का कम्युनिस्टों को होगा, यानी फिर हिंदुओं को हम ब्राह्मणों की पार्टियां बांट लेंगे, जैसे SC ST OBC उनके बाप दादा की जागीर है, इंसान थोड़ी है, उनके बाप दादा की जागीर है जो बांट लेंगे, इंसान थोड़ी है। इसलिए यह मामला केवल मात्र मुसलमानों का नहीं है, और अगर है तो SC ST OBC का 3 गुना ज्यादा है, और अगर है तो मुसलमानों को SC ST OBC के साथ और SC ST OBC के लोगों को मुसलमानों के साथ मिलजुल कर ये लड़ाई लड़नी होगी। SC ST OBC के बस्ती में जाकर हमारे लोग गए, SC ST OBC के बस्ती में गए और उनको कहा कि चलो कार्यक्रम में, तो उनका कहना था नहीं नहीं तो मुसलमानों का प्रॉब्लम है, हमारा तो है नहीं। SC ST OBC के लोगों ने कहा नहीं नहीं ये तो हमारा प्रॉब्लम नहीं है, ये तो मुसलमानों का प्रॉब्लम है। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि सारी पार्टियां, सारी नेशनल लेवल की पार्टियां, सारा मीडिया इसे हिंदू मुसलमान का रंग देने में लगी हुई है, इसलिए SC ST OBC को लगता है ये तो मुसलमानों का मामला है। तो मुसलमानों को सेग्रीगेट करने का और SC ST OBC को हिंदू बनाने का, जबरदस्ती हिंदू बनाने का, ये बड़ा खतरनाक खेल है, ये खेल समझना जरूरी है। शेड्यूल कास्ट के लोग ब्राह्मण धर्म के अनुसार अछूत है, अछूत का मतलब समझते हो, छूने लायक भी नहीं है। तो मुसलमान क्या कहते हैं? ब्राह्मण कहते हैं ये छूने लायक नहीं है, मुसलमान कहते हैं हिंदू है। अरे अजीब बात है भाई, ब्राह्मण कहते हैं ये छूने लायक नहीं है और मुसलमान कहते हैं हिंदू है, अजीब बात है। अरे ब्राह्मण हमको कहते हैं छूने लायक नहीं है, आप कहते हो हिंदू है और हमें ब्राह्मणों के अकाउंट में जमा कर देते हो, कौन सी दुश्मनी है भाई हमारी आपके साथ में?
हमने कौन सी दुश्मनी की? सारे के सारे लोगों को ब्राह्मणों के अकाउंट में जमा कर देते हो है? हमने कौन से आपके संपत्ति को लूटने का काम किया? मैं मुसलमानों को अनुरोध करता हूं कि भारत के जो अछूत है बाबा साहब अंबेडकर ने, उनको संविधान में शेड्यूल कास्ट की पहचान दी। आप शेड्यूल कास्ट कहो संविधान के अनुसार, हिंदू क्यों कहते हो? क्यों कहते हो जबरदस्ती? आदिवासी हिंदू नहीं है, सुप्रीम कोर्ट भी कहता है। क्यों आप हिंदू कहते हो? ओबीसी वर्ण व्यवस्था के अनुसार शूद्र है, शूद्र बनाए हैं, शूद्र है अधिकार वंचित, अधिकार वंचित यानी गुलाम। तो जिन ब्राह्मणों ने इनको गुलाम बनाया, तो गुलामों का और गुलाम बनाने वालों का धर्म एक ही है, गुलाम बनाने वालों का और गुलामों का धर्म एक ही है, ऐसा तो होता नहीं है। इसलिए मैं मुसलमानों को अनुरोध करता हूं कि आप एससी एसटी ओबीसी को हिंदू मत कहो, एससी एसटी ओबीसी को संविधान ने एससी एसटी ओबीसी कहा वो कहो, संविधान ने कहा एससी एसटी ओबीसी ये कहो, क्योंकि 3000 साल से इन लोगों ने हमें सताया, दबाया, पीड़ित किया, तो हम ब्राह्मणों के सताए हुए लोग हैं, मजलूम। मजलूम का और मजलूम बनाने वालों का धर्म एक नहीं हो सकता। ये आसाम के एनआरसी से सिद्ध होता है। तो एनआरसी बदनाम हो गई, बदनाम हो गई तो इन्होंने नया नाम दिया एनआरसी का, एनपीआर। एनआरसी का नाम बदला और नाम रखा एनपीआर। एनआरसी में आर है, एनपीआर में आर है, दोनों जगह आर है। दोनों आर का क्या मतलब है? रजिस्ट्रेशन। और रजिस्ट्रेशन का क्या अर्थ है प्रैक्टिकल में? अरे तुम डॉक्यूमेंट दोगे, तुम्हारे बाप दादा कब पैदा हुए तब रजिस्ट्रेशन होगा तो नागरिकता मिलेगी, दोनों एक ही है। मगर एनआरसी बदनाम हो गई इसलिए एनपीआर लाया। एनपीआर 2001 में पंडित अटल बिहारी वाजपेयी ने रिकॉर्ड तैयार किया। 2011 में कांग्रेस की सरकार आई, कांग्रेस के समय में गिनती हुई और मनमोहन सिंह ने गिनती करने के लिए जो कमियां अटल बिहारी के गिनती में रही उसको और ज्यादा अपडेट किया। क्या है एनपीआर में डाटा जो कलेक्ट किया? दो बातें। नंबर एक, जिनके पास नागरिकता सिद्ध करने के दस्तावेज है, जिनके पास नागरिकता सिद्ध करने के दस्तावेज नहीं है। अटल बिहारी ने डाटा इकट्ठा किया, आप दस्तावेज दो नहीं दो सरकार को मालूम है किसके पास है किसके पास नहीं है। बीजेपी ने भी किया, कांग्रेस ने भी किया, और इसके आधार पर नरेंद्र मोदी ने, मनमोहन सिंह ने 2011 में जो अपडेट किया उसके आधार पर कानून बनाया। ये समझने की जरूरत है। ये दस्तावेज मांगते हैं हमारे लोगों, कब पैदा हुआ? हमारी माओं को पूछो कब पैदा हुआ तो क्या कहती है? ईद का दिन था, बरसात हो रही थी, बिजली कड़क रही थी, उस दिन पैदा हुआ। तो मां को दूसरा सवाल पूछो कि मां ये जो बिजली कड़क रही थी ये कौन से साल की बिजली थी? बेटा ये तो मालूम नहीं कौन से साल की बिजली थी, ये कौन से साल की ईद थी का ये भी मालूम नहीं बेटा, मगर ईद के दिन पैदा हुआ था। नरेंद्र मोदी को बोलो तेरे मां का कोई है रिकॉर्ड कब पैदा हुई? दूसरे का छोड़, तेरे मां का है क्या? मैं आपको कानूनन बात बताता हूं। भारत सरकार ने 1969 में 1969 में जन्म प्रमाण पत्र का कानून बनाया, 85 में लागू किया। अरे जब तुमने कानून ही 85 में लागू किया तो 85 के पहले का दस्तावेज कैसे मांगते हो? कानूनन गलत है। तुमने कानून लागू किया 85 में तो सरकार के रिकॉर्ड में 85 के बाद रिकॉर्ड जमा हुआ,
जब सरकार के रिकॉर्ड में 85 का रिकॉर्ड जवाब है तो तुम 85 के पहले का डॉक्यूमेंट कैसे मांगते हो? ये कानूनन ही नहीं मांग सकते। इसलिए साथियों, हम लोगों को ये जो कागज मांगने का खेल है, ये फंसाने का खेल है, ये साजिश है कि लोगों को इस साजिश के, अगर आपने डॉक्यूमेंट दिया तो जानते हो क्या होगा? जानते हो क्या होता? आसाम में हजारों लोग मेरे पास दिल्ली आए डॉक्यूमेंट लेकर के, हमारे पास डॉक्यूमेंट है, सरकार मान नहीं रही है। अरे जब डॉक्यूमेंट दोगे तो मानना ना मानना सरकार का काम है, मानना सरकार का काम, ना मानना सरकार का काम। क्या कर लोगे? सरकार उनकी, सेंट्रल गवर्नमेंट उनकी, राज्य सरकार उनकी, अधिकारी उनके। तो इसका मतलब है कागज सरकार को देना अपने आप को भेड़िए के हवाले करने का मामला है। तो खबरदार रहो कि कागज जमा मत करना, कागज अपने पास रख लेना, जमा मत करना। एक बात। दूसरी बात जो समझना बहुत जरूरी है, हम लोग इसके विरोध में बहुत अहम बात बता रहे हैं। वो अहम क्या है कि कागज जो है मानना ना मानना अधिकारियों पे निर्भर है। इसलिए मैं आपको सटीक एविडेंस की बात बोल रहा हूं जिसे दुनिया मानती है। वो क्या है? डीएनए का सबूत इंसान के शरीर में है और सुप्रीम कोर्ट मानता है, सारे दुनिया का सुप्रीम कोर्ट मानता है। इसलिए डीएनए आधारित एनआरसी होनी चाहिए। तो किसी अधिकारी को इनकार करने का कोई आधार ही नहीं रहेगा क्योंकि वो सुप्रीम कोर्ट मानता है। आपको सबूत देता हूं। एनडी तिवारी का नाम सुना? एनडी तिवारी उत्तर प्रदेश के कई बार मुख्यमंत्री रहे कांग्रेस के, सेंट्रल में कैबिनेट मिनिस्टर रहे। उत्तर प्रदेश के एक लड़के ने कोर्ट में केस दायर किया, कहा एनडी तिवारी मेरा बाप है। तो एनडी तिवारी ने कोर्ट में अपने वकील को भेजा और कहा ये लड़का मेरी बदनामी कर रहा है, मैं बड़ा आदमी हूं इस वजह से बदनामी कर रहा है। तो शेखर का वकील सुप्रीम कोर्ट गया और कहा कि एनडी तिवारी का डीएनए लिया जाए, मेरा भी लिया जाए, नहीं मिलता है तो मैं हट जाऊंगा। तिवारी को मालूम था मेरा छह। क्यों मालूम था? क्योंकि तिवारी उस बेटे की मां को जानता था। तो मां से बड़ा दुनिया में कौन सबूत होता है भाई? मां बोल रही ना इसी का बेटा है। तो तिवारी को मालूम था तो उसने डीएनए देने से इनकार कर दिया। तो सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया इसका डीएनए लिया जाए, लिया गया, डीएनए मिलाया गया तो सिद्ध हुआ शेखर एनडी तिवारी का बेटा है। सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया शेखर एनडी तिवारी का बेटा है, सारे प्रॉपर्टी में बराबरी का हकदार होगा। इसका मतलब है डीएनए सुप्रीम कोर्ट ने मान्यता दी। तो अगर सुप्रीम कोर्ट डीएनए को मानता है तो केंद्र सरकार डीएनए को क्यों नहीं मानती? जब सुप्रीम कोर्ट डीएनए को मानती है तो केंद्र सरकार डीएनए को माने, इससे क्या होगा जानते हो? इससे क्या होगा थोड़ा सा ये भी बता देता हूं। क्या होगा इससे? सारे देश के ब्राह्मण विदेशी साबित हो जाएंगे। अब क्या हो रहा है कागज के आधार पर क्या हो रहा है मालूम है? आपको कह रहे आप विदेशी है, जबकि डीएनए के अनुसार वो विदेशी है। तो वो जो विदेशी है वो हमको कागज मांग रहा है, तुम भारत के नागरिक हो? तो जो विदेशी है वो हमें विदेशी सिद्ध करने में लगा हुआ है। इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूं डीएनए के आधार पर एनआरसी होनी चाहिए। और इसके लिए हमने भारत बंद करवाया था 29 जनवरी को, ये होना चाहिए।
क्योंकि कागजों के जो सबूत है वो हमारे देर में कागजों की स्थिति बहुत खराब है। चुनाव आयोग के पास जाओ, बाप का फोटो होता है, नाम बेटे का होता है, बहू का फोटो होता है, नाम उसके मर्द का होता है, ऐसा तो डॉक्यूमेंट है हमारे देश में। तो डॉक्यूमेंट से ये मामला सही और सटीक तरीके से प्रमाणित नहीं हो सकता, डीएनए के आधार पर ही प्रमाणित हो सकता है कि कौन भारतीय है, इसलिए डीएनए के अनुसार होना चाहिए और भारत सरकार इसको मान्यता दे, हम इसके लिए तैयार है। ब्राह्मण कह रहे नहीं नहीं हम तैयार नहीं है। अरे तो हम तैयार है भाई, आपको क्या ऐतराज है, करो। तो ये करने के लिए सारे देश भर में आंदोलन होगा। 29 को भारत बंद करवाया, 10,000 सेंटर पर भारत बंद करवाया, अकेला संगठन नहीं इतना बड़ा इतने सेंटर पर बंद करवा सकता है, छोटा मोटा संगठन नहीं। अभी 101,000 सेंटर पर भारत बंद करवाएंगे दूसरी बार, अभी तो हमको एक महीने का भी समय नहीं मिला, अभी 6 महीने सारे देश भर में तैयारी करेंगे और 101,000 सेंटर पर भारत बंद करवाएंगे और एक समय 6 लाख गांवों में भारत बंद होगा। कहां जाएंगे भाई लोग, इधर जाएंगे चाइना है, इधर जाएंगे पाकिस्तान है, कोई बॉर्डर भागने के लिए है नहीं है, हम इधर ज रहे, यहां के रहने वाले हम, बाप दादा इधर के ही है, हमको इधर उधर जाने की जरूरत ही नहीं है। इसलिए ये जो धर्म के आधार पर देश को बांटने की साजिश ये लोग कर रहे हैं, टुकड़े करने की कोशिश कर रहे हैं। 14 अगस्त 1947 को एक बार धर्म के आधार पर ब्राह्मणों ने बांटा, मैं ब्राह्मणों को चेतावनी देता हूं, उस समय हमारे लोग जागृत नहीं थे, आपने देश को बांटा, ब्राह्मणों ने बांटा, मैं ब्राह्मणों को चेतावनी देता हूं दोबारा बांटने की साजिश से अलग हो जाओ, अब हम ये बर्दाश्त नहीं करने वाले, ये देश हमारा है, इसके टुकड़े नहीं होने देंगे और हर प्रकार की जंग लड़ेंगे, रोकेंगे पूरी ताकत से रोकेंगे। किस तरीके से रोका जा सकता है, शेड्यूल कास्ट के लोग अलग लड़ रहे हैं, शेड्यूल ट्राइब के लोग अलग लड़ रहे हैं, ओबीसी के लोग अलग लड़ रहे हैं, खानाबदोश जातियां अलग लड़ रही है, मुसलमान अलग लड़ रहे हैं, सिख अलग लड़ रहे हैं, बुद्धिस्ट अलग लड़ रहे हैं, जैन अलग लड़ रहे हैं, लिंगायत अलग लड़ रहे हैं, क्रिश्चियन अलग लड़ रहे हैं। जब तक हम अलग अलग लड़ते रहेंगे हमारी पिटाई होगी, और अगर हम सब लोग इकट्ठा होकर इत्तेहाद कायम करके एकता कायम करके अगर हम ये लड़ाई लड़ते हैं तो फतेह हमारी होगी, विजय हमारी होगी, सफलता हमारी होगी। ऐसा करना होगा, ऐसा करने के लिए आप साथ सहयोग करोगे, इस आशा और विश्वास के साथ आपने मेरी बात ध्यान से सुनी, इसके लिए आभार, धन्यवाद।